आज हम बात करेंगे वेट कफ के बारे में। वेट कफ क्या होता है और उसमें क्या क्या दिक्कतें आती हैं। तो वेट कफ एक ऐसी खांसी जिसमें कफ या बलगम आता है, उसको हम वेट कफ बोलते हैं, या फिर इसको हम प्रोटेक्टिव कफ भी बोलते हैं। हम इसके कॉजेज़ की बात करें तो कॉजेज़ में रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन आता है, जिसमें ब्रोंकाइटिस हो सकता है, निमोनिया हो सकता है, या फिर कॉमन कोल्ड एंड कफ हो सकता है। तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। साथ में COPD और CHF की वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है, या फिर डस्ट है और स्मोक है, पोल्यूशन है, इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो इसके ट्रीटमेंट में हम एस्पेक्टोरेंट देते हैं, और साथ में अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो हम एंटीबायोटिक का इस्तेमाल भी इसमें करेंगे, और इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड एंड ब्रोंकोडायलेटर, और इसका इस्तेमाल हम क्रोनिक कंडीशन में करते हैं। और साथ में हम कुछ एलर्जिक मेडिसिन भी इसमें इस्तेमाल